Good morning students, मेरा नाम नम्रिता शुकला है, आपकी कक्षा चार, विश्य हिंदी, पार्ट एक, पार्ट का नाम है हस्मुक फूल आपकी बुक जो आप पढ़ रहे हैं, उसका नाम है नंदनी, हिंदी पार्ट है पुस्तर भाग चार अब हम इसका पार्ट एक का अध्यन करेंगे, सबसे पहले हम जानेंगे पार्ट एक हस्मुक फूल का सीखने का प्रतिफल तो पार्ट एक हस्मुख फूल को पढ़ने पर हम जानेंगे कि फूल हम से क्या कहना चाहते हैं फूल हम जैसे फूल हमेशा हसते रहते हैं किसी भी परिस्थिती में किसी भी कटनाई में वो घवराते नहीं हैं तूटते नहीं हैं इसी तरह वह हमें अपने से यह शिक्षा देते हैं कि हमें भी किसनी भी कटिन परिशानी हो परिक्षा हो हमें कभी भी घबराना नहीं चाहिए बलकि डट कर मुश्किलों का सामना करना चाहिए और कभी भी किसी को मन वचन या कर्म से हानी या नुकसान नह तो आगे हम पाट पढ़ना शुरू करते हैं जीओ सदा सब को सुख दे कर फूल यही हमसे कहते हैं फूल सदा हसते रहते हैं अब इसके अर्थ को जानेंगे फूल सदा हसते रहते हैं खिल खिल कर ज़रते रहते हैं फूल हमेशा हसते मुस्कराते रहते हैं वे खिलते हैं और ज़र जाते हैं लेकिन फिर भी वह कभी भी किसी को हानी नहीं पहुचाते हैं रंग बिरंगी मोहक छबी से अपने अंतर की सुगंद से आपने देखे होंगे फूल जो है अनेक रंगों के होते हैं अनेक किस्मों के होते हैं जैसे कुछ फूलों के नाम मैं आपको बताती हूँ गुलाब, केंडा, चमपा, चमेली, सदावहार ये सभी फूलों की वेराइटी होती है ये इनके रंग अलग-अलग होते हैं इनकी किसमें भी अलग-अलग होती हैं तो रंग बिरंगी मोहक छवी से मोहक यानि आकरशक जो दिल को अच्छी लगती है प्रसन करती है छवी यानि रूप से रंग बिरंगी मोहक छवी से अपने अंतर की सुगंध से और उनके अंदर जो सुगंध चुपी होती है खुश्बू चुपी होती है तन से, मन से, निज जीवन से फूल अपने तन से, मन से और जीवन से सब जग को पुलकित करते हैं पुलकित यानि आनन्दित करते हैं फूल जो हैं अपने तन से, मन से और जीवन से समपूर जीवन को आनन्दित करते हैं फूल सदा हसते रहते हैं सदा रहो सबसे हिल मिलकर कश्ट सहो जीवन में हसकर फूल हमसे कहते हैं कि अपने जीवन में हमें किसी से भी बैरभाब नहीं करना चाहिए, किसी से भी जगडा तड़ाई नहीं करनी चाहिए, सभी कस्टों को सहते हुए, सभी कटनाईयों को जहलते हुए, कभी भी हमें तूट कर विखरना नहीं चाहिए, अपने जीवन में हमे कि हम किसी भी तरह से मन, कम, कर्म या वचन से किसी को भी हानी, नुकसान ना पहुचाएं, किसी को भी दुख ना दें अपने जीवन में सभी को हमें सुख देना है, यही उद्देश्य की पूर्ती है, तु अपना जीवन ने अच्छावर कर देना चाहिए फूल यही हमसे कहते हैं फूल सदा हसते रहते हैं फूल हमसे यही कहना चाते हैं और फूल सदा हसते और मुस्कुराते रहते हैं एक बार हम फिर से इसके अर्थ को देखेंगे फूल सदा हसते रहते हैं खिल खिल कर ज़रते रहते हैं फूल सदै भी हसते और मुस्कुराते रहते हैं और खिल खिल कर आ पेड़ से जड़ते रहते हैं तूटते रहते हैं परंतु वै कभी भी मुस्कुरातना नहीं छोडते हैं आपने अंतर की सुगंद से और अपने अंदर बसने वाली सुगंद से, खुशी देते हैं। फूल सदा हसते रहते हैं, रहो सदा सबसे हिल मिलकर, कश्ट सहो जीवन में हसकर। हमारे जीवन में कितनी भी मुश्किल आये, कटनाई आये, परिशानी आये, हमें कभी भी तूट कर बिखरना नहीं है। कभी भी हमें निराशा भरी जिन्दगी नहीं जीनी है, हमेशा कस्ट सहते हुए जीवन में हसते और मुस्कुराते रहना है। जीवन में सभी को सुख देना चाहें। जीवन में सभी को सुख देकर, फूल यही हमसे कहते हैं, फूल सदा हसते रहते हैं। जीवन में सभी को सुख देना चाहें, फूल हमसे यही कहते हैं, फूल सदा ही हसते और मुस्कुराते रहते हैं। आशाय आपको यह है अर्थ अच्छे से समझ में आ गया होगा इसमें कुछ कठिन वर्ड्स दे रखे हैं वर्ड मीनिंग जिसको मैं clear कर देती हूँ आपको समझा देती हूँ मोहक, मोहक पाने आकर्शक, आकर्शक किसे कहते हैं, जो हमें अपनी ओर खीचते हैं, अपनी सुन्दर्सा से अपनी ओर आकर्शित करते हैं छबी यानि रूप आकरती और जलक छबी कार्थ क्या है रूप आकरती और जलक पुलकित यानि आनन्दित खुशी प्रदान करने वाला है ना अंतर अंतर माने हिर्दय एक बार फिर से मैं शॉट में इसके अर्थ को बता देती हूँ आपको समझा देती हूँ फूल सदा हसते रहते हैं, खिल खिल कर ज़रते रहते हैं फूल हमेशा ही हसते और मुस्कुराते रहते हैं क्यों ना वह तूट कर ज़र जाएं लेकिन फिर वी वह हमेशा हसते और मुस्कुराते रहते हैं रंग बिरंगी मोहक छवी से, अपने अंतर की सुगंद से अनसे मनसे और संपून जीवन से सभी जग को आनन्द प्रदान करते हैं आनन्दित करते हैं फूल सदा ही हसते रहते हैं फूल हमसे कहते हैं रहो सदा सबसे हिल मिलकर फूल कहते हैं हमें हमेशा सभी से हिल मिलकर रहना चाहिए कभी भी किसी से बैर भाव लड़ाई जगडा कर नहीं चाहिएं, कश्ट सहो जीवन में हसकर, जिस तरह सरदी बढ़सा जाड़े में फूल डटकर खड़े रहते हैं, कभी भी वैं अपनी हार नहीं मानते, इसी तरह हमारे जीवन में आने वाली कटनाईयों से हमें तूटकर विखरना नहीं चाहिएं, हार नहीं माननी हमेशा कश्ट को सहते हुए जीवन में हसकर रहना चाहिए जियो सदा सबको सुख देकर और हमें कभी भी मन, क्रम या बचन से किसी को भी दुख पहुचाना नहीं चाहिए किसी को भी कश्ट पहुचाना नहीं चाहिए फूल यही हमसे कहते हैं फूल सदा हस्ते रहते हैं फूल हमसे यही कहना चाते हैं कि जैसे हम अपने जीवन में हस्ते मुस्कुराते हुए कस्टों को सहते हुए अपना जीवन व्यतीत करते हैं उसी तरह हमें भी परिशानियों को कस्टों को सहते हुए अपने जीवन में हसते और मुस्कराते हुए अपना जीवन व्यतित करना चाहिए कभी भी किसी को कुष्ट देना नहीं चाहिए सदैव सभी से हिल मिल कर रहना चाहिए तो सभी बच्चे इस पोयम के अर्थ को अच्छे से पढ़ कर देखेंगे लिख कर देखेंगे अपनी कॉपी में और इसके वर्ड मिनिंग भी नोट कर लेंगे और हमेशा फूलों की तरह ही अपना जीवन व्यतित करेंगे ऐसी मुझे सभी से आशा है सभी अपने घर पर सेफ रहेंगे धन्यवाद